एक राइटर रोहित जब उस टाइपराइटर पर अपनी सोच को उतार रहा है तब उसे लगता है कि कोई और भी उसके साथ अपनी कहानी लिख रहा है। पन्ने हवा में उड़ने लगते हैं और एक अनजानी मौजूदगी उसे हिला देती है, जैसे वो भी साथ में कुछ कुछ कह रही हो। वो आवाज टाइपराइटर की बटन्स की, वो एक हवा का एहसास रोंगटे खड़ा कर देता है रोहित के, कि मानो वो हवा कह रही हो अभी रात बाकी है। और फिर वो अनजान मौजूदगी रोहित के भीतर तक समा जाती है, मानो उसकी रूह में बस गई हो। और फिर रोहित की कहानी जो अधूरी थी वो अधूरी रह गई। कुछ कहानियां सिर्फ लिखने के लिए शब्द नहीं ढूंढती, वो रूह को चुन लेती हैं। और फिर वही आवाज टाइपराइटर की, अब फिर से जिएंगे हम उस अधूरी कहानी के साथ।